नमस्कार दोस्तों, हमारे आयुर्वेदा उद्धार चैनल में आप सभी का स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से हम आयुर्वेदिक क्लासिकल एवं पेटेंट दवाइयाँ जो कि प्रतिष्ठित आयुर्वेदिक कंपनियों द्वारा निर्मित हैं, उनकी विभिन्न दवाइयों के उपयोग एवं गुणधर्मों की जानकारी हम आपको देते हैं। कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें एवं लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। नमस्कार दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे पुराना घृत के बारे में। यह पुराना घृत अनेक विकारों में ताजे घी की अपेक्षा अधिक श्रेष्ठ, लाभप्रद और उत्कृष्ट मेघावर्धक है। इसकी मालिश करने से छाती में जमा हुआ कफ ढीला होकर सरलता से निकल जाता है। विशेषतया पार्श्वशूल और निमोनिया में उत्कृष्ट लाभ होता है। उन्माद, अपस्मार और अनिद्रा को भी नष्ट करने में विशेष उपयोगी है। पुराना घृत बैद्यनाथ ब्रांड में उपलब्ध है, जो कि आप अपने नज़दीकी आयुर्वेदिक मेडिकल एवं ऑनलाइन माध्यम से मंगा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कृपया इसे लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें।